बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल खैरियत से हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? तो आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन चाउमीन। तो उसके लिए क्या क्या चीज़ें दरकार हैं वो मैं आपको दिखा भी देता हूँ और बता भी देता हूँ। ये हमारे पास ऑयस्टर सॉस है 3 टेबल स्पून, ये सोया सॉस है 3 टेबल स्पून, ये शुगर है हमारे पास 1 टीस्पून है, ये रेड क्रश चिली है हाफ़ टी स्पून, ब्लैक क्रश पेपर हाफ़ टी स्पून और साल्ट हाफ़ टी स्पून है। ग्रीन चिली हमारे पास कटी हुई 1 टेबल स्पून है। जिंजर जूलियन में कटा हुआ हमारे पास 2 टेबल स्पून है। 1.5 टेबल स्पून हमारे पास ऑयल है सौते करने के लिए, और गार्लिक है हमारे पास 1 टेबल स्पून। चिकन है एक छोटा बाउल स्लाइस में कटा हुआ है और इसको हमने पहले से बॉईल कर लिया है। ये हमारे पास स्पेगेटी है जो हमने बॉईल करके पहले से रख ली है। ठीक है, तो ये हमारे पास वेजिटेबल है, जूलियन कटी हुई कैबिज है, एक छोटा बाउल है, यहाँ ऐसे कि ऐसा कर लें कि हाफ कैबिज ले लें, उसको जूलियन काट लें। 1 कैरेट हमने जूलियन काटी हुई है और 1 शिमला मिर्च जो है कैप्सिकम वो हमने जूलियन काटी हुई है। तो आए व्यूअर्स, हम चलते हैं अपना चिकन चाउमीन बनाने की तरफ। तो फ्लेम ऑन करते हैं और कढ़ाई रखते हैं और बनाने के लिए शुरू करते हैं और आपको सिखाते भी और आपको दिखाते भी। हमने फ्लेम ऑन किया, हमने कढ़ाई रखी और कढ़ाई में हम डालेंगे सबसे पहले ऑयल, ताकि ऑयल गर्म हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद हम इसमें गार्लिक डालेंगे। गार्लिक को करेंगे हल्के से सौते करके, उसके बाद हम ग्रीन चिली और जिंजर इसमें डालेंगे। तो ऑयल हमारा गर्म हो गया, बिल्कुल हो गया। अब इसमें हम डालते हैं गार्लिक सौते करने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें हम पहले डालेंगे ग्रीन चिली, उसके बाद डालेंगे जिंजर। थोड़ा सा हम इसमें अब इसमें डालेंगे हम चिकन जो हमने पहले से बॉईल करके रखा हुआ है, स्लाइस में कटा हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हम थोड़ा सा अब इसमें डालेंगे हम कच्चे होने के बाद कैरेट डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसमें ऐड करेंगे सोया सॉस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और डालेंगे उसके बाद ऑयस्टर सॉस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम इसमें स्पाइसी डालेंगे, ये जो हमने रखी थी ये इसमें ऐड कर देंगे। अब इसमें डालेंगे शुगर
ऐड करेंगे बंद गोभी जो हमने कैबेज जुलियन काट के रखी थी और इसमें अब इसमें डालेंगे ग्रीन ऑनियन भी डलता है, हमारे पास इस वक्त ग्रीन ऑनियन जो अवेलेबल नहीं है तो हम इसलिए इसमें सिर्फ शिमला मिर्च ही ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाह। हमारी वेजिटेबल जो है वो मिक्स हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने स्पेगेटी बॉयल की है वो डालेंगे। बिस्मिल्लाह। ये लीवर्स हमारी चिकन चौमियन तैयार हो चुकी है। ठीक है जी, अब हम इसको डिश आउट करेंगे तो फिर आपको जो है वो हम दिखाएंगे और यकीनन आपको रेसिपी पसंद आई होगी और इन्जॉय भी किया होगा। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट ज़रूर दीजिएगा कि कैसा हमारा और आपका एक्सपीरियंस रहा। तो डिश आउट करते हैं। लीजिए व्यूवर्स, हमने इसको डिश आउट कर लिया, गरम गरम है। इसको प्लेन राइस के साथ खाएं, एग फ्राइड राइस के साथ खाएं, एंजॉय करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकॉन ज़रूर दबाइएगा और लाइक भी ज़रूर कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो अब मैं आपसे इजाज़त चाहता हूं। अल्लाह हाफिज़।